तो हेलो दोस्तों, वेलकम टू माय चैनल फैंटेसी गेमिंग। ये हमारी माइनक्राफ्ट सर्वाइवल सीरीज़ का पार्ट 14 और आज के एपिसोड में हम लोग बनाने जा रहे हैं एक ऑटोमेटिक चिकन फार्म। और गाइस, मैं चिकन फार्म इसलिए बना रहा हूँ क्योंकि जो हमारा काऊ फार्म है वो बहुत ज़्यादा ही टाइम ले रहा है खाना और लेदर प्रोड्यूस करने में, इसीलिए मैं ये चिकन फार्म बना रहा हूँ। तो बिना टाइम फोड़े चलिए शुरू करते हैं। गाइस, मैं आपको बता देता हूँ कि ये फार्म को बनाने में हमको मटेरियल्स क्या लगेंगे। ये सारे मटेरियल्स हैं जो हमको लगेंगे। और गाइस, ये बहुत ही ज़्यादा सिंपल एंड इजी फार्म है। और अगर आपको भी ये बनाना है तो ये फार्म की मैं लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा, आप वहाँ से जाके देख लेना। मैं ये सारा सामान जल्दी जल्दी लेके हमको जहाँ पे फार्म बनाना है मैं वहाँ पे मिलता हूँ आपसे। गाइस, ये जो फार्म हम बनाने वाले हैं जो हमारे विलेजर ब्रीडर हैं उसके एकदम बाजू में ही बनाने वाले हैं। और गाइस, ये फार्म को बनाने के लिए आपको सबसे पहले एक ऐसे चेस्ट प्लेस करनी है, फिर उसको अटैच करते हुए एक हॉपर प्लेस करना है। और फिर गाइस, हॉपर के बाजू में एक ऐसे ब्लॉक प्लेस करना है ऐसे। और फिर वो ब्लॉक जो है गाइस उसके ऊपर एक डिस्पेंसर प्लेस करना। और गाइस, ध्यान रखना कि जो डिस्पेंसर है उसका जो मुंह है हमारी तरफ होना चाहिए। और फिर गाइस, डिस्पेंसर प्लेस करने के बाद जो हॉपर है हमको उसके ऊपर स्लैब प्लेस करना है। मैं स्लैब ले लेता हूँ, ऐसे स्लैब प्लेस करना है। और फिर गाइस, ये जो हमारा चेस्ट है उसके ऊपर 2 ग्लास प्लेस करना है ऐसे, ये 1 ये 2 ऐसे प्लेस करना है। फिर आपको नीचे उतर जाना है। ओके, मैं नीचे कूद जाता हूँ, हाँ। और फिर आपको ग्लास के ऊपर ऐसे ब्लॉक प्लेस करना है, उसके बाजू में एक ब्लॉक और उसके नीचे एक ब्लॉक। गाइस, जो इसके अपोजिट साइड है उसमें भी हमको ये सेम चीज़ करनी है, लेकिन उसमें एक चेंज है। ऐसे तो करना है, लेकिन ये जो फिर ब्लॉक है उस पर हमको ब्लॉक प्लेस नहीं करना है, उस पर हमको ट्रैप डोर प्लेस करना है ऐसे। और फिर उसको बंद कर देना। ये मैंने गलती से कॉल लगा दिया। ये ट्रैप डोर को भी ऐसे बंद कर देना है। और फिर गाइस, ये जो हमारा पीछे का जो डिस्पेंसर है उसके ऊपर हमको एक हॉपर लगाना है, उसको अटैच करते हुए ऐसे। और फिर हमको जो सामने का एरिया है जो डिस्पेंसर के ऊपर वाला है उसको ऐसे कवर कर देना है। और फिर गाइस, हमको ये 2 बाजू में ऐसे ग्लास ब्लॉक्स लगाने हैं। अब मैं अभी दिखाता हूँ कैसे। ये ऐसे ग्लास ब्लॉक्स लगाने हैं। और फिर गाइस, इनको पीछे से कवर कर देना है, लेकिन मेरे पास ब्लॉक्स की कमी हो गई है तो मैं जल्दी से ब्लॉक्स लेके आता हूँ। A few moments later. गाइस, मैं ब्लॉक लेके आ गया हूँ। और फिर गाइस, ब्लॉक्स लेके आने के बाद ये कवर कर देते हैं सबसे पहले। और फिर हमको जो हॉपर है उसके एक ब्लॉक पीछे ऐसे, एकदम एक ब्लॉक पीछे 2 ब्लॉक्स नीचे डिग डाउन करना है। और फिर एक साइड से और 2 ब्लॉक्स को डिग डाउन कर देना है। मैंने यहाँ पे एक ही किया, वो गलती हो गई थी मेरे से इसीलिए। और फिर गाइस, आपको सबसे पहले ऊपर एक टेम्परेरी ब्लॉक प्लेस करना है ऐसे। और फिर उसके ऊपर एक ऑब्जर्वर। और गाइस, ध्यान रखें जो ऑब्जर्वर का जो एरो है वो भी नीचे रहे, देखिए वो ऐसे नीचे रहे। और गाइस, एक बार आपका ऑब्जर्वर प्लेस हो गया तो फिर उसके नीचे आपको ऐसे ब्लॉक से कवर कर देना है ऐसे। ये ब्लॉक को भी तोड़ देता हूँ मैं। फिर आपको ऐसे कवर कर देना है जैसे अभी मैंने किया। और फिर गाइस, आपको जो ये 2 बाकी के जो बाजू के साइड्स हैं उनमें ऐसे होल कर देना है, लेकिन उसके पहले आपको ये टेम्परेरी ब्लॉक निकालना है। और फिर गाइस, ये जो बाजू में 2 साइड्स हैं वहाँ पे होल कर देना है, लेकिन उसके पहले आपको एक कंपैरेटर प्लेस करना है। और गाइस, ये मैंने गलत प्लेस किया है। गाइस, आपका जो कंपैरेटर होना चाहिए ना उसके जो 2 सामने वाले हैं ना वो इसकी तरफ होना चाहिए, हॉपर की तरफ, जैसा भी मेरी तरफ, जैसा भी मेरे हैं उसकी तरफ। और फिर आपको एक बार क्लिक कर देना है कंपैरेटर पे। फिर आपका कुछ ऐसा दिखने लगेगा कंपैरेटर, जो उसको सामने वाला छोटा सा होगा वो जलने लगेगा। और फिर गाइस, ये जो हमारा जो ऑब्जर्वर है हमको उसके नीचे एक ऐसे रेडस्टोन प्लेस करना है। और फिर गाइस, हमको बाजू में एक ऐसे होल करना है और वो वाले साइड में भी एक ऐसे होल करना है। और ये दोनों होल को ग्लास की जगह रिप्लेस करना है ऐसे। ये दोनों होल पे ऐसे ग्लास लगा देना है, क्योंकि गाइस जो हमारा रेडस्टोन है वो ग्लास के आर पार आ सकता है। और फिर आपको ऐसे ये कर देना है
रेडस्टोन लगा देना है दोनों तरफ। और फिर गाइस आपको ये जो ग्लास है उसके आगे एक और ग्लास लगाना है, लेकिन उसके पहले मैं सॉल्ट ब्लॉक ले लेता हूँ और इसको भी कवर कर देते हैं। ये मैंने एक्स्ट्रा स्पेस कर दिया था और ये एक फालतू ब्लॉक मेरा वेस्ट जा रहा है, इसको हम डर्ट से कवर कर देते हैं ऐसे 1 2। हाँ गाइस सबसे पहले तो मैं सो के आ जाता हूँ, यहाँ पे बहुत रात हो रही है, नहीं तो फिर मॉब स्पॉन होना चालू हो जाएंगे। 8:01 p.m. गाइस तो सुबह हो चुकी है, अब हमारा ये जो फार्म है उसको बनाना चालू करते हैं। गाइस फिर हमको एक ऐसे ग्लास ब्लॉक प्लेस करना है और गाइस फिर अब एक टेम्प्रेरी ब्लॉक ले लेना है और फिर गाइस वो टेम्प्रेरी ब्लॉक को ये ग्लास ब्लॉक के ऊपर प्लेस करना है और ग्लास ब्लॉक को फिर वो टेम्प्रेरी ब्लॉक के ऊपर प्लेस करना है और फिर वो टेम्प्रेरी ब्लॉक को तोड़ देना है। और फिर गाइस हमको जो रेडस्टोन है उसको प्लेस करना है ग्लास ब्लॉक के ऊपर। ये देखिए एक इसके ऊपर प्लेस करना है हमको एंड दूसरा इसके ऊपर प्लेस करना है। और फिर गाइस हमको ये रेडस्टोन को इधर तक पूरा जो हमारा वहाँ पे जो डिस्पेंसर है उसको वहाँ तक खींचते हुए जाना है। और गाइस फिर ये जो ब्लॉक है इसको तो हमको तोड़ देना है और फिर इसकी जगह की डिस्पेंसर को रिप्लेस कर देना है। ओके इसको ऐसे ही रिप्लेस कर देते हैं। और गाइस ध्यान रखना कि जो इसका जो ये ऊपर वाला होल है वो हमारी तरफ हो, मतलब ये सामने वाले ब्लॉक की तरफ हो ऐसे। लेकिन अब मैं यहाँ से बाहर कैसे जाऊँगा। ओके इसको तोड़ लेते हैं और रिप्लेस कर देते हैं इसको वापस। अरे ये तो डिस्पेंसर खुल गया, क्राउच करके कर देते हैं। और फिर गाइस जो आखिरी रेडस्टोन डस्ट है उसको ऐसे डिस्पेंसर के ऊपर डाल देना है। और फिर गाइस हमको कुछ नहीं करना, ये जो हमारा जो डिस्पेंसर है उसके अंदर लावा बकेट डालनी है। और गाइस ये डिस्पेंसर करेगा क्या, गाइस ये डिस्पेंसर ना लावा फेंकेगा, जैसी जो हमारे जो बेबी चिकन्स है वो अडल्ट में ग्रो हो जाएंगे वो वैसे ही लावा फेंकेगा ये हमारा डिस्पेंसर। और वो चिकन्स लावा से मर के सीधा कुक चिकन और फेदर्स देंगे। और गाइस फिर आपको एक ब्लॉक ऐसे प्लेस करना है और उसके नीचे वाले ब्लॉक पे ऐसे स्लैब प्लेस कर देना है। और फिर गाइस हमारा जो फार्म है वो ऑलमोस्ट रेडी है, बस हमको यहाँ पे एक ऐसे ट्रैप डोर प्लेस करना है। लेकिन मैं यहाँ पे एक गलती कर रहा था गाइस, जो हमको जो ये जो ट्रैप डोर है ना उसको हमको एक ब्लॉक लगाना है और उसके ऊपर से प्लेस करना है और फिर ये ट्रैप डोर को प्लेस करना है, तो वही मेरे को अभी समझ में नहीं आ रहा था। ओके ये ट्रैप डोर तो मेरा नीचे गिर गया। तो गाइस आपको तो मैंने बता दिया कैसे करना है, मैं जल्दी से कर लेता हूँ। Later. गाइस मैंने ये सही से कर दिया है, जो ट्रैप डोर है उसको वापस सही से लगा दिया है। अब गाइस कुछ नहीं करना है, बस यहाँ पे आके चिकन रखना है। और गाइस जो चिकन्स हैं वो मैंने मेरे घर पे ही रखे हैं, तो मैं इसको वहाँ से लाके इसके अंदर डाल देता हूँ। Few inches later. गाइस ये जो फार्म है वो हमारा एकदम बिल्कुल बन के एकदम रेडी है, आप एक बार देख लो, ये मैंने चिकन्स वगैरह भी डाल दिया हूँ। तो गाइस आज की वीडियो के लिए बस इतना ही। तो हमने जो हमारा फार्म है वो भी एकदम बन के रेडी हो चुका है। और गाइस आई थिंक अब से हमको खाने की बिल्कुल भी कमी नहीं होने वाली है। तो गाइस आज की वीडियो के लिए बस इतना ही, मैं मिलता हूँ आपसे अगले नए गेमिंग एपिसोड में, तब तक के लिए बाय बाय।